can pack a body inside. This is insane. You have to let go of perfection everywhere. Pause 1 minute, break kar. Itna fast nahi. Isme no individual fits with saar banta hai, boss. Le le. How did you do it? Yeah, you can come and watch me drink my morning coffee. Hi, what's up, you guys? Welcome back to another episode of Hustle with Saar, where you and I, we hustle together. We are going to the new home to set up matka and Quran Sharif and just start. And also, mom is going to see this house for the first time. Unhone actually ye estate agent ka video and number wagera internet se nikala tha. So she's seen videos, but she's never seen the house in person. I'm wearing this very beautiful kurti from the loom. And it's also Sunday, so I have other things also lined up that I want to do. But first, we are going to go there. Maine nashta bhi nahi kiya abhi tak, sirf coffee piya. Even now, I don't feel I'm emotional. Ready to say bye to this place, but the time has finally come. You want leash? I did. Good boy, Paji is feeling nicer. Why is everyone wearing yellow? You were wearing yellow only, no? From yes. Nashta, I'm very hungry. Thanks, Chodru. Are you excited, mother, to see my house for the first time? Why are you smiling like this? मेरा रह लिफ्ट बस तो देर हो जाएगी तो यहाँ फटाफट मेकअप लेने का कॉस्मेटिक करके कहना क्या चाह रहे हैं भाई आप मस्त है ना तुम क्या सोचती रहती हो इतना तो तुम्हारे पास थॉट भी नहीं है जो तुम सोचती हो सोचने के लिए है क्या न्यू हाउस किचन मस्त है ना बहुत अच्छा एक नंबर है ये वापस में आता है देखो क्या यस ऑफ कोर्स आता है तुम्हारे पास भी तो यही है ना किचन कितना लंबा है ना ये ड्राइंग एरिया है क्लोथ ड्राइंग वॉशिंग मशीन कहाँ रखी इधर तुम्हारे पीछे हाँ छोटा सा लेगी तो बस तेरा छोटा वॉशिंग मशीन छोटा ही और एक फिर ये चाहिए एसी हॉल के लिए या कबूतर खिड़की में कबूतर है राजकुमार को बुला के पहले खिड़की का काम करना पड़ेगा उधर एक कबूतर एक बच्चा भी है मैं सनमे का लगा भी नहीं रही हूँ अच्छा है ब्राउन रहने दो अभी इसके इन एंड अराउंड ही मैं कल प्लान तो सोने के लिए चाहिए आइडियली मेरे को ये रूम में सनलाइट आती है तो मेरे को इधर एक फिल्मिंग कॉर्नर बनाना पड़ेगा क्योंकि वो रूम में बना के भी सनलाइट नहीं आएगी वो रूम में खाली मैं स्टोरेज ये तो पॉलिश कर सकते है ये सनमाइका नहीं है ये विनियर है मेरे को भी लगा पॉलिश वाला ही है पॉलिश कर सकती है ये देखो इधर से भी निकला यूवी पॉलिश करवा दे राजकुमार को बुला के एकदम फैंटास्टिक बट क्यों कराने की जरूरत थोड़ा है एकदम एक्सपेंसिव नहीं है 4-5 हजार रूपए में हो जाएगा 4-5 हजार वही मेरे इधर दो टेबल किया ना 4,500 रूपए लिए फैक्ट्री में पॉलिश का क्या बात करती तुम कौन सी दुनिया में कम से कम 60-70 हजार रूपए लेगा फ्यू आवर्स लेटर लंच इज व्हाइट बिरयानी नाउ आर यू हैप्पी आफ्टर सीइंग द हाउस Why you're not saying anything, smiling like this weirdo? Yeah, I'm happy. What is bothering? What you're thinking? Nothing. Tell me. There are a lot of thoughts going on, which I can't tell. Tell no. See? Tell no. Kya ho gaya? Kyun ro raha ho? Khao, amma. I really did not expect my mother to cry. परसों ही चाबी मिली है आज हमने सिर्फ मटका और कुरान शरीफ रखा है आगे we have to do the shifting and then it's going to happen. Over time I was going to move anyway. This was long overdue. तो I don't know what to feel. I think old age में emptiness syndrome is what my mother is feeling right now. And I understand. I want to understand for her, but it becomes very challenging for me also because I try to कंसिडर एवरी थिंग एंड मेक decisions. डिसीजन लेते से मैं सिर्फ अपना नहीं सोचती हूँ मैं हमेशा सबका सोच के ही लेती हूँ लाइक इवन वेन आई डिसाइड टू नॉट गो अब्रॉड इट वॉज बिकॉज आई न्यू दैट माई सिस्टर वॉज ऑलरेडी अब्रॉड इफ आई वुड ऑल्सो गो अब्रॉड माई पेरेंट्स वुड गेट रियली अलोन ओवर देयर वर लॉट ऑफ फैक्टर्स दैट आई कंसिडर्ड वाइल चूजिंग टू नॉट गो अब्रॉड फॉर माई मास्टर्स एंड अदर थिंग्स ऑल्सो दैट आई कंसिडर्ड यू नो बस ये घर का इतना ऊपर नीचे रहा है ओवरऑल ऑल्सो कि अभी फाइनली जब मिल गया Very happy, but it's going to be a very emotional ride for me in so many ways to say bye to this house. Jidhar maine itni memories banai to say bye to this building where I'm staying, and even though it's on rent and I can always come and stay with my parents, kaam itna ho jata hai that most of the times I'm in the studio, right? That's why I have
टोटली मूव्ड आउट एंड नॉट जस्ट कि अब मेरे आधे कपड़े इधर आधे कपड़े उधर एंड डूइंग दैट बिकॉज आई नो अ लॉट ऑफ क्रिएटर्स डू दैट दे ट्रीट देयर स्टूडियो एज अ ऑफिस स्पेस एंड गो बैक टू देयर पेरेंट्स हाउस आई एम नॉट डूइंग दैट बिकॉज इट गेट्स वेरी मेस्ड अप आई नो दे ऑल्सो फेस दीज थिंग्स एंड दैट्स व्हाई आई हैव कंप्लीटली मूव्ड आउट टू माई बेडरूम इज माई योर ओनली टू स्लीप एंड योर ओनली टू वर्क एंड एवरीथिंग इज वन प्लेस आई विश आई कुड डू समथिंग टू जस्ट मेक एवरीथिंग पिक्चर बुक परफेक्ट बट ऐसा नहीं होता वो घर में लाइक यूर ऑलरेडी सॉ देयर इज एग्जिस्टिंग फर्नीचर देयर आर कबर्ड्स एंड देयर इज अ बेड एंड द किचन इज वेरी वेल डन अप तो उसको कंसिडर करके आई हैव टू यू नो यूज दिस फर्नीचर दैट आई एग्जिस्टिंगली हैव एंड री फर्निश और ट्रांसफॉर्म दैट अपार्टमेंट मेरे कन्वीनियंस और मेरे लाइकिंग के हिसाब से एंड आई ऑल्सो स्टार्ट माई थ्रिफ्ट स्टोर तो आई एम गोइंग टू थ्रिफ्ट अ कपल ऑफ फर्नीचर पीसेज एंड क्लोथ्स दैट आई वॉन्ट टू नॉट कीप फॉर द न्यू हाउस आई एम नॉट टेकिंग इट विद मी फॉर बाथरूम्स आई एम नॉट रियली अ बिग फैन ऑफ द बाथरूम्स द टाइल्स आर रियली लाइक दोस ओल्ड जमाने वाला टाइल्स एंड इट्स नॉट द क्लीनेस्ट आई थिंक जो पहले रह रहे थे इतने मतलब साफ सफाई वॉज नॉट देयर फॉर्टे तो आई एम गोइंग टू चेंज द पॉट्स एंड द टैप्स ऑफ द बाथरूम वो मेरे खर्चे से आई विल डू एंड दैट मच आई वॉन्ट टू because you know I'm very particular about bathroom hygiene or rent me you have to like keep asking and doing so I think I'll stay for some time understand the vibe and energy of the house and once I completely for sure like it then after that I can decide to change on the tiles so yeah that's the plan of action as to kitna hum transform kar rahe us ghar ko abhi let's get on to this journey because it's going to be crazy fun crazy exciting I think this portion my mother will totally enjoy because she loves like interiors and all will keep her occupied for I think 2 weeks till we do up the house and everything. Yesterday was the 15th, so 15th to 15th I should pay rent. I am going to pay 1 month rent either also. Udhar to de diya hai advance rent. Idhar bhi main ek aur mahina dungi taki I can aaram se shift everything and I don't have to ghai mein say bye to this house. I can nicely take one thing at a time, do one room at a time and then once I'm fully done, then I can say tata bye. So that's why I'm going to pay 1 more month's rent. I inform my landlord and shift by 15th November. That's the timeline we are looking at now. Inshallah, I was hoping everything goes well. Please, Allah Pak. Later that same evening. What are we doing eventually? I don't know, bhai. Why you don't know? It's up to you. Yeah, going to Jafar bhai, no? Jafar bhai? Where is he? Or I was thinking Sai Palace we can go. ये जो Turkish restaurant है उसमें खाई है तूने? कैसे है उसका खाना? मेरे को नहीं मालूम. Central. ये अच्छा रहेगा. तो फिर मलाड साइड जाएंगे तो फिर ये कर लेंगे उधर कहीं 11 बजे मेरा लाइव है Amazon के साथ तो I have to be back. तू 22nd का डिनर रखने का तो रखने दो ना इसको अपन बोनस से आके डायरेक्ट. हाँ तो मैं वही सोच रही मलाड के उधर जाके एक डाइनिंग टेबल खरीदने का है क्या घर के लिए दिस लिविंग इन स्टाइल शॉप के इधर ना सारा पूरा स्ट्रेच है और मम्मी अंदर जा ऑर्डर दो हाँ तू नीचे उतर के आगे ताबड़तोब तो खाना लाने वाला नहीं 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 इतना खाई नहीं करने का अपने को आज ही डाइनिंग टेबल नहीं चाहिए ग्रोसरी शॉप में शॉपिंग वही ना ग्रोसरी शॉप इतना देखना पड़ेगा कितनी दुकान है यहाँ पे वो स्ट्रेच से इन ऑर्बिट मॉल से लेके पूरा इधर तक रेस्टोरेंट तक है जब मैं लास्ट टाइम घर बना रही थी दैट टाइम आई हैड गॉन टू कशेली मार्केट जस्ट बिकॉज मैंने सुनी थी कि वो सस्ता होता है एंड दैट इज लाइक थाने के उस पार सो इट्स लाइक भिवंडी के उधर है मैंने सुनी थी कि सस्ते होते हैं बट उधर जाके मैंने रियलाइज की कि मलाड़ के ही प्राइसेस है एंड मलाड़ से हम लोग ने ये वाले घर के लिए नहीं लिए थे ना नो बट उससे पहले जो हम लोग का जोगेश्वरी में घर था उसमें हम लोग ने डाइनिंग लिए थे ना हाँ डाइनिंग टेबल यहीं से लिए है अभी वाले घर में जो डाइनिंग टेबल है लिविंग इन स्टाइल इज हैविंग 60% ऑफ ग्रेट दे विल स्टार्ट देयर फर्नीचर स्टार्ट्स ओनली फ्रॉम 3 लाख 3 लाख में कौन सा सोफा सेट एंड ऑल दैट मम्मी का प्राइस जजमेंट बहुत बुरा है और सोफा सेट अपने को नहीं 3 लाख का सोफा मिलता है लिविंग इन कस्बा ग्रैंड दिस इज वेयर वी आर गोइंग फॉर डिनर कस्बा ग्रैंड इनका गलौटी कबाब बहुत अच्छा था याद है तुमको
I've got home feeling really sick and under the weather. Weather's only so bad, so bimar padne ke full chances. But I have to go live with Amazon. Look at that bag that they sent me for the mystery box. It's literally like I can pack a body inside. This is insane. Raat ke 11 baj rahe, so it's like a midnight live that they are doing with me. Super cool stuff. Last time also mujhe bahut maza aayi thi. Already 11 baj gaya. I have to log into the live, so I'll see you guys after that. The next day. Good afternoon, everyone. It's 12:30 and we are filming for Impulse Coffee Studio. Mehak is right here. Say hi. Hello. Only Mehak and Ansha coming today. Sabrina and Sakshi both are on chutti. So, aaj meri bhi ekdam easy breezy, kuch bhi nahi hai mujhe kaam. So, I'm gonna fully like participate and we're gonna plan some bomb content for Impulse's social media. So, yeah. Subscribe to Impulse's channel, guys. Please. Bahut mehnat karte hai. Especially Mehak bahut mehnat karti hai uske liye. Do you guys remember like 10 months back when I started Impulse Coffees, everything hand hold karke main khud se kar rahi thi har ek cheez. Social media ka ek ek caption I used to check. Everything used to be like micromanaged by me. Slowly I think 10 months mein I have let go of control slowly. And just now like there are so many office days jahan main actively participate bhi nahi kar pati hu. They just do the work themselves and it's so heartwarming to see that. Today is the first time jahan main content mein itne time baad I'm able to sit and I'm like okay today full day I'm free for you guys. Like let's film some content. Jahan tum log mera face use karo and you know use me. They're doing this one reel in the hall and I'm just observing. I'm not saying anything. It's too cute. Too cute, na? It's very sweet to see them work like this. Okay, I'm getting ready for the shoot. Because I'm a creator, I'm so specific about the content that goes up on my brand page, you know, because other brands have to invest in the content creation equipment. Ya to fir un log agencies ko de dete. But I already have a lot of the things that un logo chahiye hoga. I have a camera, I have a lot of storage devices, hard drives hai, laptop achha hai, abhi iPad bhi hai, there's a light, everything that they need is there. So make use of it is why I've been very specific about content for जैसे अगर आप इम्पल्स का पेज देखोगे सोशल मीडिया कोई भी देखोगे यूट्यूब या इंस्टाग्राम यू विल सी अ लॉट ऑफ क्वालिटी कंटेंट ऑन इट यू नो फन क्वालिटी फ्रॉम द बिगिनिंग ऐसा नहीं है फर्स्ट टीवीसी से बट स्लोली एज बीइंग मोर ऑफ अ बिजनेस वुमन आई हैव टू चेंज माय माइंडसेट टुवर्ड्स नॉट फोकसिंग ऑन कंटेंट इतना स्पेसिफिकली सो दैट्स व्हाई आई हैव स्लोली लेट गो ऑफ द रेन बट इफ यू कीप लाइक माइक्रो मैनेजिंग स्टफ तो यू कांट ग्रो यू हैव टू लेट गो ऑफ परफेक्शन एवरीवेयर एंड That's when I started practicing that ज़्यादा करके तब जाके I feel like more growth has happened. Guys, I'm ready for y'all when y'all are. I'm excited for the new reels in the new kitchen because that kitchen is really good. पहले ही कॉफी थोड़े डालना है. अच्छा और मैं दोनों लंबे हैं तो मैं को प्लेटफॉर्म पे खड़ा है मेहक इज गिविंग मी इंस्ट्रक्शंस रिमूव योर एक्सपेंसिव शेड्स फॉर दिस रील सो हियर वी आर आई एम मेकिंग दैट रील दैट ओ शुड मी गर्दन गो Bagging my chest is gonna hurt. हाँ वही मैं बोल रही थी कि बात करो ना हाँ चलेगा वो मुझे इधर तक आवाज आ Bitch face rest face एकदम resting bitch face पहले कॉफी पीनी पड़ेगी I'll have to drink coffee at that beat I'll have to yes उसके पहले only then I will have the patience to drop otherwise I'll drop the coffee on me like I did तो beat start होने के थोड़ा सा पहले let's try आप इस वो मत कर मेरा सब लोग बोलेंगे एक ही टी शर्ट नए कपड़े खरीदू मैं यार नहीं यार तुम क्यों ऐसी घेतली में हो इतनी मैं नींद आ रही थी मैं जस्ट करवट ली सुकून से कि चल करवट लेती हूँ तो करवट में भी तेरा वो आ जाए तुम मेरे को कुछ अच्छा बोली नहीं ग्रुप पे कभी मैं फोटोज भेजी अरे मैं नींद में थी को खाना दे दिया ये 4 बजे एक तो मैं खाना कर रही हूँ तुमको मेरे पे तरस आना चाहिए मैं इतना काम ना दिया देखो इतनी लेट उठा और इतना लेट खाना खा ली लेट उठ के काम पे लगी ना मैं जैसे ही उठी आज तुम क्या कर रहे हो इधर शूट कर रहे आफ्टरनून कॉफी किसकी आफ्टरनून कॉफी नॉट फॉर हर मेक इट फॉर मी शी इज हैविंग हर लंच एंड यू लुक सीरियस या शी वोक मी फ्रॉम स्लीप वन नैप लेटर Hey
शूट्स के लिए बेस्ट या एकदम ओपन है और वेस्ट फेसिंग है, सनलाइट ही सनलाइट। ओ किचन कितना बड़ा स्पेस है, डबल, ऑलमोस्ट डबल, डबल बहुत लंबा है, लेंथ वाइज। हां लेंथ वाइज कितना कुछ शूट कर सकते हैं। अंश बोला ना कि राउंड टेबल इधर लगा सकते हैं, इधर लोगो एंड सी द बाथरूम इज नॉट दैट ग्रेट बट इट्स देयर, ठीक है। बाथरूम है, हाँ कबर्ड बड़ा बन गया, बड़े हैं ना तो स्पेस ले रहे हैं। जो भी पसारा पड़ा रहता है ना अभी घर में, इट कैन ऑल गो इनसाइड एंड वी गॉट विंडोज सो आई कैन कीप सो मेनी प्लांट्स। मुंबई के घरों का यही लेआउट है, मैंने जितने भी घर देखे हैं सिर्फ थोड़ा कुछ डिफर होगा इसमें। किचन इज माय फेवरेट। मैं महक को भी आज गाड़ी चलाने सिखा रही हूँ, अब जब से साक्षी को सिखाया है अंश पीछे से उसको बहुत जज कर ये मेरी सीट की एडजस्टमेंट है, महक को कितनी दूर पड़ रही। राइट वाला फुल ब्रेक पे पैर दे, फुल फुल लॉन्च, फुल दबाई, अभी स्टार्ट बटन प्रेस कर, प्रेस एंड लीव। Yes. Okay. Now your car is gonna move when you slowly release the brake. Slowly release the brake. Release. Haan, let it move. Let it move. Thoda right ki ho jaye, teri teedi ja rahi hai. Thoda right. Thoda right. Straight kar de. Straight kar de. Steering straight kar. Haan. Okay. Now pause 1 minute. Brake kar. इतना फास्ट नहीं। एक चीज समझ, नो मैनुअल गाड़ी में क्लच भी होता है, क्लच से तेरा गियर शिफ्ट होता है एंड यू ब्रेक टू कंट्रोल और स्टॉप, बट यू नेवर डू दिस, यू डू दिस शिफ्ट टू डी व्हाइल इट्स फुल ब्रेक्ड। या एंड स्लोली स्लोली रिलीज द ब्रेक। तेरी पार्किंग लाइट ऑन है, लोगों को मालूम है कि तू सीख रही है, बट अभी तू ये ट्रक में ठोक नहीं सकती है। तू थोड़ा टुवर्ड्स द राइट जा, देख कोई नहीं है पीछे के मिरर में, देख उधर देख, स्ट्रेट कर दे। हाँ धीरे धीरे, ब्रेक दबाने की जरूरत ही नहीं है। तो मैं एक ही पैर से ब्रेक और एक्सी दोनों दू? हाँ, वो सिर्फ इमरजेंसी के लिए यूज, ये पैर नहीं यूज करना होता ऑटोमेटिक में। कभी भी ब्रेक और एक्सी साथ में देगी तो गाड़ी बंद पड़ जाएगी। यू आर फीलिंग गुड, कॉन्फिडेंट? ओके, नॉट ओनली फ्रंट, यू हैव टू कीप लुकिंग हियर। अभी देख ब्रेक दबा, हाँ वेरी गुड, दबाने की जरूरत नहीं है, अभी दबाने की जरूरत नहीं है, पूरा चीज। मजा आया, मजा आया। इसमें कॉन्फिडेंस की जरूरत है, yeah. कॉन्फिडेंस नहीं है तो रस्ते का जजमेंट भी तू ठोक देगी मैडम। ठीक है, बाजू पीछे किधर मनाया ओ गॉड, मैं की सीट मेरे लिए कितनी ज्यादा छोटी हो जाती है। आई हैव टू क्राउड। एक तो आदमी सीख रहा है तो चिल्ला रहा है, इधर मेरे इधर पीछे पीटी हो रहा है कि ये भाई ठोक देगी। वो कैसे ठोकेगी, पूरा कंट्रोल मेरे हाथ में, सीट स्टीयरिंग में संभाल जू। मेरे डैड क्या करते थे जब मैं चलाती थी तभी हैंड ब्रेक खींच देने का, तो मैं बाजू में इसलिए तो बैठी हूँ, वो कहीं किसी को ठोकने जाएगी तो मैं हैंड ब्रेक खींच दूंगी। That is the point. Much, much later. Can you believe it's Saturday night and I'm chilling at home? I am in bed in pajamas since 6:30, 6:30 से मेरे पास कुछ नहीं करने को। Luckily, I'm glad that I don't have a lot of work also and tomorrow's video is also ready, so I'm good to go for the weekend. And my friends are busy, so this is what my life is going to be like. जब मेरे सारे दोस्त अब्रॉड चले जाएंगे और मैं अकेली बच जाऊंगी, क्योंकि जो लास्ट दो भी जो मेरे बच्चे हुए हैं, दो तीन, सो कृष्णा बोल रही थी कि मिलेगी, बट उसका भी कुछ मतलब अभी खाना मंगा रही है, नहीं मंगा रही है, आई डोंट नो। फाइनली आई वाज रियली रियली हंग्री एंड ऑर्डर्ड सम फूड फ्रॉम फू, ऑफ कोर्स। हियर्स व्हाट आई ऑर्डर्ड, मैंने फू से कैलिफोर्निया सुशी रोल मंगाया है, दिस इज वन ऑफ माय फेवरेट्स, इट्स द बेस्ट सेलर आल्सो। आई हैव गॉट सम ब्लैक बीन चिली सॉस प्रॉन एंड सम हाकन नूडल, ओके दैट इज इट। एंड वी हैव ऑफ कोर्स गॉट द सॉसीड बार जिसमें सारे सॉसेस आते हैं। दिस इज माय डिनर for today and if Krishma comes then we might go for dessert outside or call it in, that we will see depending on, subject to Krishma risk. Sometimes you have the cheap Chinese craving and sometimes you have the oh I want sushi and expensive stuff kind of craving, so today was my oh I want expensive stuff wala craving. Cheap Chinese craving mujhe bahut craving hai, especially when I'm PMSing, I really want like colored Szechuan fried rice and chili chicken jo ekdam kadak corn flour mein paka hua ho, भी क्रेविंग बहुत तगड़ी होती है। लास्ट वीकेंड मैंने खाया था द परफेक्ट डिनर इन हाउस ऑफ ड्रैगन्स, ब्लैक बीन सॉस एंड हाका नूडल्स एंड कैलिफोर्निया रोल। फाइनली यू हैव कम। Hi. Suddenly your hair became 2 times its size. I cut my hair. It looks more voluminous. कहाँ से आए इतने बाल? मेरे बाल थे, मैं दिखा दी।
इतना लेट आई है, मैं डिजर्ट भी मंगा दी बारे में। क्या मंगाए? दो टाइप के केक और एक केक जर अब तक आया नहीं है, मैं खाली बैठे बैठे वो क्रॉकरी है कुछ भी। प्लीज रिमूव इट, मेल्ट विद द ओवल केक ऑन दो धो उसको भाई, मेरे घर में बर्तन यूज नहीं होते। मैं अभी बर्तन धो के आए बोल पता है। लाइफ में इतने बर्तन नहीं धोए पता है, देखो आफ्टर दिस कोविड शिट नो बर्तन धोना इज सच अ मेनस्ट्रीम थिंग नाउ। लेट मी स्क्रैप दिस ऑफ। या स्क्रैप इट ऑन द एजेस, इट लुक्स सो डिलीशियस, आई होप इट्स गुड। Wow, looks nice. See, I have good food choices. Very good. This looks delish. It's ganache or something. Mazey aa gaye. Ooh. We don't need background music. We are only background music, bro. Cheers to the new. Yes, new beginnings. The next day. बहुत स्टोरेज की कमी नहीं हो रही। Several days later. आज हम दिवाली का शूट कर रहे हैं गाइस, एंड टुडे इज अ शुभ दिन जब अमित हमारा नया घर देखेगा। और उसको बिल्कुल आइडिया नहीं है किधर है, मैंने उसको बिल्कुल नहीं बताया कुछ भी। कब ये वो बोल के आज हम एम्प्टी होम टूर भी शूट करने वाले, दैट इज व्हाई अमित हैज टू लाइक कम विद अस। मैंने उसको पहला वाला जो मिला था ना घर, वो पहले वीडियो कॉल करके बता दी थी। हम पनौती थोड़ा दूर रहते सब हो गए, पेपर चाबी आ रही। वेलकम बैक टू माय चैनल, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। अमित गेस कर कर कुछ तो कोई तो कहीं पे भी हाँ। इधर से क्या आता है? बस लेफ्ट में तुम ओल्ड माडा पे जाओगे, ओल्ड माडा पे नहीं जाओगे। ओल्ड माडा पे दो ही बिल्डिंग है, मिल्लत नगर का चांस है। मैं ये सोच रहा हूँ मुझे गाड़ी कितना कम चलाना पड़ेगा। तुझे उतने से ज्यादा ही चलाना पड़ेगा इतनी अभी। सच है या फिर राइट लेना है? ठीक है, इधर क्या है? आरएनए फ्लोरा, इधर आ रहे ने फ्लोरा थोड़ा आगे से रास्ता बदल रहा है। अमित हर बिल्डिंग का नाम लेगा। किसी ने रुका है तू? अब तो बिल्डिंग पता चल गया, अब तेरी जिगर को थोड़ी शांति मिली, मिला थोड़ा सुकून। क्या मिला आपको? तो मैंने लास्ट गेस सही किया था। सिग्नल पे आगे गेस किया, एक उसमें भी दो नाम लिए थे। दरवाजा जो बिल्डिंग में निकल गया, साक्षी ने खोद के निकाले स्पेशली तेरे लिए, तेरे से हम बेजार चलेंगे तो तेरे को उधर ही ये पाप काम करने भागने का जगह। वैसे बनाने के लिए तो हॉल वाला मस्त है, हॉल में शूट हो रहा। लुक एट दैट गोल्डरा गाइस, माय स्किन लुक्स सो गुड। अभी हर वीडियो में मेरी स्किन अच्छी दिखेगी बिकॉज ऑफ गोल्डरा। इसके बाद भी अगर अमित लाइट की कंप्लेन करेगा ना तो सीधा पत्थर लेके गोरेगांव ही फेंक रहा। इंडिविजुअल फिट्स में चार बंदा है बस ले ले।
ये लास्ट शूट है हमारा ये स्टूडियो में, ये स्टूडियो का लास्ट शूट है फरू, फिर घर चेंज ना। ट्रैवल भी करके आना पड़ेगा अगली दिवाली में, बिफोर यू गो अवे आई विल लुक एट अमित बीइंग अ पोजिंग फोटोग्राफर। अलेक्सा पॉज, अलेक्सा पॉज, अलेक्सा पॉज। प्यार से बोलो कि 12:15 बज रहे रात के और हमने अभी पैकअप किया है तो भी एक शॉट बचा जिसके लिए हम फरू के लिए रुके हैं जो बिफोर शॉट लेना है। मतलब मैंने सोच रही दिवाली का सीरीज एकदम हल्का पुल्का रखेंगे बिकॉज नवरात्रि वाला शूट हमने एकदम धमाकेदार किया था, बट हल्का पुल्का ऑल्सो मीन 12:15 कभी नहीं होता नहीं लाइक सी इफ यू गो टू सी थिंग इज कितना भी मतलब ये सोच लो ऐसे भी कर देंगे ये, बट जब वो अमित को दाद देनी पड़ेगी, मुझे बुखार था दिन में बट अब उसको चढ़ रहा है लाइक स्लोली आई एम बेटर नाउ ही इज फीलिंग। प्लीज डोंट फॉल सिक, एडिट करना है। यस प्लीज डोंट। फरू का बर्थडे गाइस हमको बिल्कुल चमका नहीं है, फरू का बर्थडे एंड बेचारे उसके फ्रेंड्स आए और हमने उसको 12 बजे शॉट देने बुलाया, इज लाइक माय फ्रेंड्स आर वेटिंग डाउन सो वी कॉल फॉर अ केक। मैंने शॉट के बीच में फटाफट से थी ओब्रोमा से केक ऑर्डर किया, सो व्हेन ही कम्स टू गिव अ शॉट वी विल आल्सो हैव द केक। हाउ शो योर आईज, एवरीवन इज आस्किंग अबाउट योर आईज, दे आर बेटर नो, बेटर खाली अभी ना उसका ऐसा है कि इफ यू डोंट पुट द आई ड्रॉप्स देन वो वापस इन्फेक्शन आ जाता है। आई नीड टू टेक हिम फॉर अ फॉलो अप। हैव बर्थडे टू यू, हैव बर्थडे टू यू, हैव बर्थडे डियर परू, हैव बर्थडे टू यू। प्लीज हाउ डिड यू ऑर्डर इट सो फास्ट? आई वेरी फास्ट, माय गॉड कॉन्टैक्ट्स आर ऑन। हाउ डिड यू डू इट? सी विद मी यू जस्ट बी रेडी टू बी सर। Thank you. My calendar reminded me at 12 o'clock. I can't believe I've kept you up for a shoot at on your birthday. You sleep and don't call me, don't message me. I am very angry with you. Now don't ask how are you and all. It's not the time to ask how are you. What are you crying about? She's saying hi vlog. Hi vlog. You should wish coming for... in Sara Sarosh's video for the 4th year. Wish for something better than that because that too you'll get it. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Come eat. How old are you, Jersey? 17. Yeah, he's youngest amongst all of us. किसी का भरोसा नहीं होता है। हम लोग ने खाना भी नहीं खाया वालों से। Please feed your friend. That is all for this vlog, you guys. I really hope you all enjoyed. कल रात को हम 3 बजे तक शूट कर रहे थे. It was quite hectic but so satisfying because today then I just have to sort out all my footage, send it to my editors and I will be done and I can take a nice Diwali chutti after this. So I really hope you all enjoy सारा कुछ जो दिवाली का content आने वाला है. Today I'm going live on my YouTube channel, so I'm preparing for that. I really hope you all have a really blessed and auspicious Diwali as well. Really, really looking forward to take it all to the next level in the new Sara Squad Studios. If you like this video, don't forget a big thumbs up. For this video, Sara Squad shout out goes to Suvarna Patil. Thank you so much for watching and supporting my channel. If you want to be part of next video Sara Squad shout out, you know what to do. Hit the subscribe button, bell icon right next to it, and also leave a comment down below saying hashtag Sara Squad. And you just want to be part of my next video Sara Squad shout out. Bye guys, I'll see you next time. Mwah.